इस तरफ इसके ठीक उस तरफ वो जो शेड दिख रहा है इसके बाजू में ऐसे ये जो ऐसे स्लोप है इसी के ठीक नीचे में शिव मंदिर है। कहते हैं यहाँ के लोग कि ज़्यादा गर्मी बाहर टाउन में रहता है, पर जैसे ही शिव मंदिर इंटर होते हैं गर्मी का पता नहीं चलता है, ठंड महसूस होने लगता है। अभी तो बारिश हुआ है, फील नहीं कर पाया मैं। ये है शहर का व्यू। चारों तरफ पहाड़ है, ये वाला बहुत ही ज़्यादा। सनराइज जब होगा तो इस वाले पहाड़ के इस हिस्से पे आएगा सूरज। ऐसा लगेगा जैसे वोल्केनो से लावा निकल रहा है। तो बादल है आज। कितना टाइम लगेगा। इस जगह से सन राइज होगा और बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा, एकदम छोटा सा।